लीजिए सर, आपके लिए हम जेली लाए हैं, खाइए और मजे लीजिए अरे सर। यार बहुत बढ़िया जली है यार। कहाँ चली है यार? बड़ी मस्त लग रहा है। कितना मस्त जली लाया यार। कहाँ से लाया यार? गोपाल दुकान सर। गोपाल की दुकान यहाँ से। अरे बढ़िया बढ़िया चीज रखता है यार वो। कल एक और ले ले आ जाना तो। ओके सर। उसे कितना में लिया था? ज्यादा नहीं सर, 2 रुपये में। 2 रुपये में? 2 रुपये में मिला रे? कल एक और ले ले आ जाना तो रे। ठीक ना, कल एक और लेके आ जाना हमारे लिए।